وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم، ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. يتجرع ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت، ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم، أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف، لا يقدرون مما كسبوا على شيء، ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق، إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. ये वाला जो रुकू है, इसमें जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया जा रहा था और वो मक्का मदीना से निकलकर मक्का की तरफ जाने की सोच रहे थे, तो उसके बारे में हिजरत हिजरत के, क्योंकि उनको मक्का तो बहुत पसंद था, लेकिन चूंकि उनका रहना वहां पर उन्होंने दुभर कर रखा था मक्का वालों ने, इसीलिए वो हिजरत करना चाहते थे। तो उसके बारे में थोड़ा सा अल्लाह ने यहाँ पर इशारा दिया है इस रुकू में। हम पढ़ते हैं, काफिरों ने अपने रसूलों से कहा कि हम तुम्हें मुल्क बदर कर देंगे या तुम फिर से हमारे मजहब में लौट आओ। तो इनके परवरदिगार ने उनकी तरफ वही भेजी कि हम इन जालिमों ही को गारत कर देंगे और इनके बाद हम खुद तुम्हें इस जमीन में बसाएंगे। और देखे, फिर मक्का में रसूल अल्लाह को फिर से हिजरत करने के बाद चले गए थे, मदीना गए और फिर मक्का में अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह को बसाया। तो ये है उनके लिए जो मेरे सामने खड़े होने का डर रखें और मेरी वही से खौफ जदा रहें। और उन्होंने फैसला तलब किया और हर सरकश जिद्दी नामराद हुआ। उसके सामने दोजख है जहां वो पीप का पानी पिलाया जाएगा, जिसे बमुश्किल घूंट घूंट पिएगा, फिर भी उसे गले से उतार ना सकेगा, और उसे हर जगह से मौत आती दिखाई देगी, लेकिन वो मरने वाला नहीं। फिर उसके पीछे भी सख्त अजाब है। उन उन लोगों की मिसाल जिन्होंने अपने पालने वाले से कुफर किया, उनके अमाल मिसल उस राख के हैं जिस पर तेज हवा आंधी वाले दिन चले,
जो भी उन्होंने किया उसमें से किसी चीज पर कादिर ना होंगे, यानी उनको फायदा नहीं मिलेगा। यही दूर की गुमराही है। क्या तूने नहीं देखा कि अल्लाह ने आसमानों को और जमीन को बेहतरीन तदबीर के साथ पैदा किया है? अगर वो चाहे तो तुम सबको फना कर दे और नई मखलूक लाए। अल्लाह पर ये काम कुछ भी मुश्किल नहीं। सबके सब अल्लाह के सामने रूबरू खड़े होंगे। उस वक्त कमजोर लोग मुतकब्बिरों से कहेंगे कि हम तो तुम्हारे ताबेदार थे, तो क्या तुम अल्लाह के अजाबों में से कुछ अजाब हमसे दूर कर सकते हो? वो जवाब देंगे कि अगर अल्लाह हमें हिदायत देता तो हम भी जरूर तुम्हारी रहनुमाई करते। अब तो हम पर बेकरारी करना और सब्र करना दोनों ही बराबर है, हमारे लिए कोई छुटकारा नहीं। وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا
مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وقال الشيطان لما قضي الأمر سيشروب إن شاء الله. اور جب کام کا فیصلہ کر دیا جائے گا تو شیطان کہے گا کہ اللہ نے تو تمہیں سچا وعدہ کیا تھا اور میں نے تم سے جو وعدے کیے تھے ان کا خلاف کیا. یعنی شیطان کے کہنے پر آج لوگ بھٹک رہے ہیں نا, تو دیکھیں اللہ شیطان جو ہے نا اپنی جان کیسے بچائے گا. کہے گا کہ اللہ نے تو تمہیں سچا وعدہ دیا تھا اور میں نے تم سے جو وعدے کیے تھے ان کے خلاف کیا. میرا تم پر کوئی دباؤ تو تھا ہی نہیں. پوچھ شیطان کہے گا کہ وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُم مِّن سُلْطَان, میرا تم پر کوئی دباؤ تو تھا ہی نہیں. اگر انسان شیطان کے کہنے پہ چلتا ہے تو وہ اپنے اختیار سے ہی چل رہا ہے, وہ شیطان کے کہنے پہ نہ چلے یہ بھی اس کا اختیار ہے. تو شیطان خود کہے گا میرا تم پر کوئی دباؤ تو تھا ہی نہیں, ہاں میں نے تمہیں پکارا اور تم نے میری مان لی, بس تم مجھے الزام نہ لگاؤ بلکہ خود اپنے آپ ہی کو ملامت کرو. نہ میں تمہارا فریاد رس اور نہ تم میری فریاد کو پہنچنے والے. میں تو سرے سے مانتا ہی نہیں کہ تم مجھے اس سے پہلے اللہ کا شریک مانتے رہے, یقیناً ظالموں کے لیے دردناک عذاب ہے. جو شیطان کے کہے پر چلیں گے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے, تو دیکھو یہ دشمن یہ اس طرح سے اپنی جان چھڑائے گا وہاں پر آخرت میں. پھر جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے وہ ان جنتوں میں داخل کیے جائیں گے جن کے نیچے چشمے جاری ہیں, جہاں انہیں ہمیشگی ہوگی اپنے رب کے حکم سے, جہاں ان کا خیر مقدم سلام سے ہوگا. کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے پاکیزہ بات کی مثال کس طرح بیان فرمائی؟ مثل ایک پاکیزہ درخت کے جس کی جڑ مضبوط اور ٹہنیاں آسمان میں ہے, جو اپنے پروردگار کے حکم سے ہر وقت اپنے پھل لاتا ہے, اور اللہ لوگوں کے سامنے مثالیں بیان فرماتا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے. اور ناپاک بات کی مثال گندے درخت جیسی ہے جو زمین کے کچھ ہی اوپر سے اکھاڑ لیا جا گیا, اسے کچھ ثبات نہیں ہے. ایمان والوں کو اللہ پکی بات کے ساتھ مضبوط رکھتا ہے دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی. ہاں نا انصاف لوگوں کو اللہ بہکا دیتا ہے اور اللہ جو چاہے کر گزرے. تو یہاں پر دیکھیں یہ رکوع میں جو ہے نا ہمیں مثال دی گئی ہے کلمۃ الطیبہ اور کلمۃ الخبیثہ. اور پیچھے دیکھیں یہ کہا گیا تھا جو پچھلا رکوع تھا اس میں کہ ان کے اعمال کی مثال ایسی ہے کہ وہ جو ہے نا آندھی طوفان ہے نا ان کو اڑا لے جائیں گے. راکھ کی مثال ہے کہ وہ آندھی اور طوفان آ کے اس کو اڑا لے جائیں گے, ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا. تو یہاں پر اب دیکھیں وہ شیطان کے کہنے پہ یہ سارے اعمال کرے. جو بدعتیں کرتا ہے جو شرک کرتا ہے وہ بھی بہت محنت کرتے ہیں, وہ اپنے صلاحیتیں لگاتے ہیں, اپنے مال خرچ کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن ان کے ان اعمال کا بدلہ ان کو قرآن کہتا ہے کہ کچھ بھی نہیں ملے گا, ریت کی طرح ہو جائیں گے اور اڑا دیے جائیں گے. اور شیطان بھی جو ہے نا اپنی جو شیطان کے بہکاوے میں آ کے کر رہے ہیں تو شیطان بھی اپنی جان چھڑا لے گا. اور اس کی مثال اب ایسی بتائی گئی ہے کہ جو کلمۃ الطیبہ
बाज मुफस्सरीन कहते हैं हर कलमा जो हक है, हर कलमा अच्छी बात जो कुरान और हदीसों के दलील के साथ बताई जाती है वो कलिमतु तैयबा है, और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये कलिमतु तैयबा है। तो ये कलमा तौहीद का है, तो जो तौहीद पर साबित कदम रहेगा उसकी मिसाल वो दरख्त की जैसी है जो बहुत मजबूत है, जिसकी जड़ें अंदर मौजूद है और वो उसकी शाखें जो आसमान की तरफ जाती हैं, यानी उसके अमल उनको इतना फायदा देंगे जैसे कि उनकी शाखें उसके जो है ना आसमान की तरफ जा रही है, यानी कि हमारे तो जो तौहीद पर होगा ना उसके अमल आसमान तक उठेंगे, उसके अमल उसको फायदा देंगे और उसकी जड़ें इतनी मजबूत होगी कि जरा सी भी आंधी तूफान, यानी कि जो दुनिया में जो मुसीबतें मुश्किलें आती है, जो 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 तौहीद पर होता है ना वो हिलता नहीं है, वो अल्लाह पर ही भरोसा करते हुए ना अपने कदम मजबूत जमा कर दीन इस्लाम पर रखता है, तो उसकी उसी दरख्त की तरह मिसाल है। और जो शिर्क करते हैं ना उनकी मिसाल जो है वो ऐसे गंदे दरख्त की है कि जो झाड़ फूंक, यानी पैर के नीचे भी देखे कितने घास फूस होते हैं, जमीन पर हम चलते हैं तो पैरों के नीचे आकर भी दब करना खत्म हो जाते हैं, और अगर उसको सफाई करना चाहिए हटाना चाहिए तो हाथ से उखाड़ कर फेंक दो। तो ये कलिमतु खबीसतु यानी के शिर्क शिर्किया कलिमात होते हैं ना, जो बिदत और शिर्क जो है ना उसकी मिसाल ऐसी है कि ये कोई पायदार नहीं है, उनको बहुत अच्छा लगेगा, ग्रीनरी देखो कितनी अच्छी लगती है ना, तो लिखेगा खुशनुमा जय्यन करके मुजय्यन करके शैतान ने बनाया है बताया है, लेकिन वो उखाड़ दिया जाएगा, वो खत्म हो जाएगा, उसका कोई सिबात नहीं है, वो उसका उनका उनको कुछ फायदा नहीं होगा। फिर आगे अगला अगला जिक्र जैसे ये ना शुक्र और वही बातें आगे चल रही है नाशुक्री की, क्या आपने उनकी तरफ नजर नहीं डाली जिन्होंने अल्लाह की नेमत के बदले नाशुक्री की। अल्लाह की नेमत क्या, ये अल्लाह दीन इस्लाम, ये कुरान, ये अल्लाह ताला की नेमतें हैं और बाकी दुनिया की जितनी सारी नेमतें हैं, तो क्या आपने उनकी तरफ नजर नहीं डाली जिन्होंने अल्लाह की नेमत के बदले नाशुक्री की और अपनी कौम को हिलाकत के घर में ला उतारा। ये देखे ये हर एक का ना एक ग्रुप का एक लीडर होता है, वो लीडर मानता नहीं है ना, लोग आम इंसान क्या कहते हैं, नहीं हमारा लीडर हमारा आलिम जो है ना वो जो कहता है वही सच कहता है, तो कुरान और उसको खंगालते नहीं है, कुरान और हदीस को देखते नहीं है और इमामों के और उसके पीछे चलते रहते हैं अपने, और सीधा साधा अगर वो शिर्क कर रहे हैं तो भी वो कहते नहीं हम तो उन्हीं की बात मानेंगे, तो ये क्या कहते हैं कि वो ऐसे लोग जो है ना पूरी पूरी कौम को हिलाकत के घर में डुबो देते हैं। तो क्या आपने उनकी तरफ नजर नहीं डाली जिन्होंने अल्लाह की नेमत के बदले नाशुक्री की और अपनी कौम को हिलाकत के घर में ला उतारा, यानी दोजख में जिसमें ये सब जाएंगे जो बदतरीन ठिकाना है, उन्होंने अल्लाह के हमसर बना लिए कि लोगों को अल्लाह की राह से बहकाएं। आप देखें कि बहुत फखर के साथ है ना बोलते हैं जब आपस में एक दूसरे से मिलते हैं ना कि मैं फला मैंने तो उसके हाथ पे बैत किए, मैं फला पीर का जो है ना मुरीद हूँ, मेरा वो उसके उसका मैं उसका सजरा शजरे वगैरह लाकर भी घरों में लटकाते हैं और तस्वीरें लटकाते हैं। अल्लाह ताला क्या कहते हैं, उन्होंने अल्लाह के हमसर बना लिए हैं कि लोगों को अल्लाह के राह से बहकाए। आप कह दीजिए कि खैर मजे कर लो, तुम्हारी बाजगिश्त तुम्हारा हिसाब किताब तो आखिर जहन्नम ही है। मेरे ईमानदार बंदों से कह दीजिए कि नमाजों को कायम रखें और जो कुछ हमने तूने दे रखा है उसमें से कुछ ना कुछ पोशीदा और जाहिर खर्च करते रहें, इससे पहले कि वो दिन आ जाए जिसमें ना खरीदो फरोख्त होगी ना दोस्ती और मोहब्बत। अल्लाह वो है, देखिए इस्लाम कितना सीधा साधा है कि नमाजों को कायम करना है और सदका खैरात करना है, ये बहुत बड़ी बात है, फिर आगे जो 5 रुकून है सारे रोजे हज वगैरह, तो ये जो एक अलग जो चीला निकाला हुआ है ना, जो अलग सा जो है ना पैरेलल दीन निकाला हुआ है, वो सारे अमाल उसका कोई जिक्र नहीं है कुरान में, कहीं कोई जिक्र नहीं है, नमाजों का है, रोजों का है, सदकात का है, खैरात का है, लेकिन वो कर रहे हैं ना वो सारा जिक्र कोई भी नहीं है। तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं, मेरे ईमानदार बंदों से कह दीजिए कि नमाजों को कायम रखें और जो कुछ हमने उन्हें दे रखा है उसमें से कुछ ना कुछ पोशीदा और जाहिर खर्च करते रहें, इससे पहले कि वो दिन आ जाए के जिसमें ना खरीदो फरोख्त होगी ना दोस्ती और मोहब्बत। अल्लाह वो है जिसने आसमानों और जमीन को पैदा किया, और किसकी तरफ बुलाना है ना, आप देखे वो कहते ना वो बड़े बड़े पहुंचे हुए हैं, वो बड़े करामत वाले हैं, उनकी करामत जानी पहचानी है, उन्होंने ये कर दिया ये कर दिया ये कर दिया, आप देखे अल्लाह ताला की बता रहा है कि अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं तो अल्लाह की क्या करामत है, अल्लाह वो है जिसने आसमानों और जमीनों को पैदा किया है और आसमानों से बारिश बरसा कर उसके जरिए से तुम्हारी रोजी के लिए फल निकाले हैं और कश्तियों को तुम्हारे बस में कर दिया। आप देखे ये आसमान की मिसाल
और ये आसमानों से बारिश बरसाकर, क्योंकि जमीन में जितना पानी है ना समंदर का, वो खारा पानी है। अगर अल्लाह, अगर ये जो ना, वैसे तो बहुत सारा हिस्सा जमीन का समंदर है, पानी है, लेकिन वो कोई पीने के लायक का पानी नहीं है, लेकिन वो भी बहुत जरूरी है, अल्लाह ताला की मसलियत है, वरना जो है ना जमीन थोड़े ही दिनों में सड़ जाती ना, उसमें रह नहीं सकता था इंसान। तो समंदर का पानी तो खारा है, पिएंगे कैसे इंसान, रहेंगे कैसे? तो अल्लाह ताला ने कैसा इंतजाम किया था, उसी खारे पानी के जरिए से जो है ना बुखारात की शक्ल में, वेपर्स की शक्ल में अल्लाह ताला आसमानों से फिर वो ऊपर जाता है, वो पानी मीठा होता है, वहां से पीने के लायक होता है, और आसमानों के जरिए से अल्लाह ताला जो है ना फिर वो उसको बेचता है, और फिर जो ना जमीन के लोग जो ना पीते हैं। तो ये अल्लाह ताला यहाँ पर अपनी निशानी बता रहा है, आसमानों को और जमीन को पैदा किया, और आसमानों से बारिश बरसाकर उसके जरिए से तुम्हारे रोजी के लिए फल निकाले, तुम्हारे खाने के लिए, वरना समंदर के पानी से कोई फल नहीं उगते, तो फल निकाले, और कश्तियों को तुम्हारे बस में कर दिया, समंदर में जो कश्तियां चलती है उसको बस में कर दिया, एक सुई भी डाले ना पानी में तो वो देखे वो नीचे जा चली जाती है, वजनी चीज जो है ना डूब जाती है, लेकिन कश्तियां चलती रहती है, बस में कर दिया कि दरियाओं में उसके हुक्म से चलते फिर चले फिरे, उसने नदियां और नहरें तुम्हारे इख्तियार में कर दी, और ये जो है ना समंदर खारा है तो मीठे पानी की नदियां और नहरें अल्लाह ताला ने इंसानों को दे दी, ऊपर से जो पानी बरसता है तो नहरें निकल पड़ती है ना, तो उसने तुम्हारे लिए सूरज और चांद को मुसख्खर कर दिया है कि बराबर ही चल रहे हैं, और रात दिन को भी तुम्हारे काम में लगा रखा है, उसी ने तुम्हें तुम्हारी मुंह मांगी कुल चीजों में से दे ही रखा है, अगर तुम अल्लाह के एहसान गिनना चाहो तो उन्हें पूरे गिन भी नहीं सकते, यकीनन इंसान बड़ा ही बेइंसाफ और नाशुक्र है, बड़ा ही बेइंसाफ और नाशुक्र क्यों है, क्योंकि शुक्र अदा नहीं करता और अल्लाह ताला की इताअत नहीं करता। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बारे में बताया गया है, दुआ है बहुत प्यारी, अच्छी तरीके से तिलावत सुने आप। وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما
ما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. देखिए कलीमतुल तय्यबा, इसका जिक्र आया, उसकी डिटेल आई। अब देखिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में ये दुआ है, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम तौहीद के पैकर थे, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो काम किया था, आज देखिए वो कलिमाए तय्यब और वो शजर कितना फैला है, कितना फैला है मक्का में। आप देखिए खाना काबा में कितने लोग इबादत कर रहे हैं, नमाजें पढ़ रहे हैं और उमरा कर रहे हैं, तवाफ कर रहे हैं, और इसी तरीके से आगे सूरतुल हिज्र है तो वहां पर, और उसमें इसमें भी आएगा कि जिन लोगों ने बड़ी बड़ी जो है ना इमारतें, तो वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तो एक वीरान जगह पर ना अपने बच्चों को ना बिठा, बीवी को और बच्चों को रखा था, लेकिन उसका ईमान और उनका मकसद और उनका क्या था, ये दुआ में हम देखते हैं। तो वो आगे आज इतना बड़ा शजर बनाए, आसमानों को छूती है, वहां पर इतने लोग, करोड़ों लोग इबादत करते हैं। और अल हिजर जो आगे सूरत है उसमें आप देखेंगे के बड़े बड़े जो है ना घर तराशते थे, आद कौमे समूद ये सारे, और ये मक्का से ही अतराफ में मदीना और तबू के बीच में ये हिजर की जो है ना वादियां हैं,
तो बिल्कुल अतराफ में ही ये सारे जो है ना मकाम है वो आज वीरान और खंडर पड़े हुए हैं। तो वो कलिमाए खबीसा का जो है ना वो इनकार करने वालों का ना वो अंजाम था और वो किस तरीके से नेस्त नाबूद हुए। तो हम तर्जुमा पढ़ते हैं, बहुत प्यारी दुआ है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, अच्छी तरीके से आप गौर करें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये दुआ भी याद है जब उन्होंने कहा कि ऐ मेरे परवरदिगार, इस शहर को अमन वाला बना दे और मुझे और मेरी औलाद को बुत परस्ती से पना दे। मक्का वाले इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अच्छी तरह जानते थे ना, मक्का वाले थे वो, उनके सामने ही खाना है काबा था, वो सब मकाम इब्राहिम था, अच्छी तरह जानते थे। उनको ये दुआ सुनाई जा रही है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तो क्या कहा था कि मुझे और मेरी औलाद को बुत परस्ती से पना दे, और मेरे पालने वाले माबूद उन्होंने बहुत से लोगों को राह से भटका दिया है, बस मेरी ताबेदारी करने वाला मेरा है, और जो मेरी नाफरमानी करे तो तू बहुत ही माफ और करम करने वाला है। ऐ हमारे परवरदिगार, रब्बना रब्बना आ रहा है बार बार, ऐ हमारे परवरदिगार, मैंने अपनी कुछ औलाद इस बेखेती के जंगल में तेरे हुरमत वाले घर के पास बसाई है। ऐ हमारे परवरदिगार, ये इसलिए कि वो नमाज कायम रखें, बस तू कुछ लोगों के दिलों को उनकी तरफ माइल कर दे और उन्हें फलों की रोजियां इनायत फरमा ताकि ये शुक्र गुजारी करे। ऐ हमारे परवरदिगार, तू खूब जानता है जो हम छिपाएं और जो जाहिर करें, जमीन और आसमान की कोई चीज अल्लाह पर पोशीदा नहीं। अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ज़हब ली अलल किबरी इस्माइल व इसहाक, अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे इस बुढ़ापे में इस्माइल और इसहाक अता फरमाए। कुछ शक नहीं कि मेरा पालनहार दुआओं का सुनने वाला है। हमारी भी कभी कभी दुआएं कबूल होती है ना, हमें समझ आती है ना हमारी ये दुआ कबूल आए, हमें भी ये पढ़ना चाहिए, रब्बी लसमी और दुआ, मेरा रब दुआओं को सुनने वाला है, इन्ना रब्बी लसमी और दुआ। ऐ मेरे पालने वाले, ऐ मेरे पालने वाले अल्लाह रब्बी, ऐ मेरे पालने वाले, मुझे नमाज का पाबंद रख और मेरी औलाद से भी। ये नमाजों में सलाम से फिरने वाली दुआ हमेशा पढ़नी चाहिए, हमें ये सुन्नत तरीका है। रब्बी जालनी मुकीमस सलात व मिन जुर्रियती, के ऐ हमें ऐ मुझे ऐ मेरे पालने वाले, मुझे नमाज का पाबंद रख और मेरी औलाद से भी। ऐ हमारे रब, मेरी दुआ को कबूल फरमा। ऐ हमारे परवरदिगार, मुझे बख्श दे और मेरी माँ बाप को भी। रब्बी जलनी मुकीम सलात व मिन जुर्रियती, रब्बना तकबल दुआ, रब्बना अग्फिर ली वली वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यकूमुल हिसाब। आप देखें कि यहाँ पर जो दुआ है ना, ये हमें पढ़नी चाहिए हर नमाज में, हमें अपने वालिदैन को याद करते हुए ना, रब्बना अग्फिर ली वली वालिदैया, फिर पूरे तमाम मुसलमान मोमिन वो सारे फिर आ जाएंगे हमारे रिश्तेदार उसमें, वल मोमिनीना यौमा यकूमुल हिसाब। तो ये दुआ हमारे वालिदैन का इतना हक अदा करना चाहिए अगर वो जिंदा है तब भी, और बहुत ये दुआ जो है ना नमाजों में हमें पढ़नी चाहिए और वैसे भी आम भी। ऐ हमारे परवरदिगार, मुझे बख्श दे और मेरे माँ बाप को भी बख्श और दिगर मोमिनों को भी, जिस दिन हिसाब होंगे, ना इंसाफों के अमाल से अल्लाह को गाफिल ना समझ। या अब यहाँ पर दुआ खत्म है, वला तहसबन्नल्लाह, यहाँ से अब अल्लाह ताला खुद कह रहे हैं कि ना इंसाफों के अमाल, यानी जो कुफारे मक्का थे और दूसरे ऐसे लोग हैं कयामत तक वाले, ना इंसाफों को अमाल से ना इंसाफों के अमाल से अल्लाह को गाफिल ना समझ। वो तो उन्हें उस दिन तक मोहलत दिए हुए, वो समझते थे कि ये हम ऐसे सब इतना सब कुछ ना फरमानी करते फिर भी हम खुशहाल हैं, हम तो दिन पर दिन तरक्की करते रहते हैं, तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं वो, अब ना इंसाफों के अमाल से अल्लाह को गाफिल ना समझ। वो तो उन्हें उस दिन तक मोहलत दिए हुए हैं जिस दिन आंखें फटी की फटी रह जाएंगी, वो अपने सर सर ऊपर उठाने दौड़ भाग कर रहे होंगे, सर ऊपर उठाए दौड़ भाग कर रहे होंगे, खुद अपनी तरफ भी उनकी निगाहें ना लौटेगी और उनके दिल उड़े और गिरे हुए खाली होंगे। लोगों को उस दिन से होशियार कर दे जबकि उनके पास अजाब आएगा, और जालिम कहेंगे कि ऐ हमारे परवरदिगार, हमें बहुत थोड़े करीब के वक्त ही की मोहलत दे के हम तेरी तबलीग मान लें और तेरे पैगंबरों की ताबेदारी में लग जाएं, क्या तुम इससे पहले भी कसमें नहीं खा रहे थे? यानी उस वक्त ये कहेंगे कि हमें थोड़ी मोहलत दे दे, हम ताबेदारी कर लें।
हमें हम तेरी तेरी जो है पैगंबरों की ताबेदारी कर ले और तेरी बात मान ले, तो अल्लाह ताला क्या कहेंगे, क्या तुम उससे पहले भी कसमें नहीं खा रहे थे कि तुम्हारे लिए दुनिया से टलना ही नहीं, और क्या तुम इन लोगों से के घरों में रहते बहते रहते सहते ना थे जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया, और क्या तुम पर वो मामला खुला नहीं कि हमने उनके साथ कैसा कुछ किया। हमने तुम्हारे समझाने को बहुत सी मिसालें बयान कर दी थी, ये अपनी अपनी चालें चल रहे हैं और अल्लाह को उनकी तमाम चालों का इल्म है, और उनकी चालें ऐसी ना थी कि उनसे पहाड़ अपनी जगह से टल जाएं। आप हरगिज ये ख्याल ना करें कि अल्लाह अपने नबियों से वादा खिलाफी करेगा, अल्लाह बड़ा ही गालिब और बदला देने वाला है, बदला लेने वाला है। जिस दिन जमीन उस जमीन के सिवा जिस दिन जमीन इस जमीन के सिवा और ही बदल दी जाएगी, और आसमान भी और सब के सब अल्लाह वाहिद गलबे वाले के रूबरू होंगे, आप उस दिन गुनेगारों को देखेंगे कि जंजीरों में मिले जुले एक जगह जकड़े हुए होंगे, उनके लिबास गंधक के होंगे और आग उनके चेहरों पर भी चढ़ी हुई होंगी, ये इसलिए कि अल्लाह हर शख्स को उसके किए हुए अमाल का बदला दे। बेशक अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाब यसीर, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। ये कुरान तमाम लोगों के लिए इतलानामा है कि इसके जरिए से होशियार कर दिए जाएं और बखूबी मालूम कर लें कि अल्लाह एक ही माबूद है, और ताकि अकलमंद लोग सोच समझ ले। हाजा बलागुल लिन्नासी वलियुनदरू बिही वलियालमू अन्नमा हुवा इलाहु वाहिद वलियज़क्कर उलुल अलबाब। आगे सूरह हिजर है, अल हिजर जो है ना, हिजर अल हिजरा इलाके का नाम है, वो उस इलाके का एरिया का नाम है। असल में ये पत्थर से हा जीम और रा जो है ना, ये पत्थर हजर हजरुन कहते हैं पत्थर को, तो इसी से लिया हुआ है। पत्थर के मकान बनाते थे, पत्थरों में मकान बनाते थे ये जो है ना बस्ती वाले लोग थे, और ये मतरा मक्का के अतराफ में ही ये बस्तियां थी और उजड़ी हुई पड़ी हुई थी। उसकी मिसालें देकर उनके साथ अल्लाह ताला ने क्या मामला किया। तो بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء
من السماء فظلوا فيه يعرجون. لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. कुरान पर ईमान नहीं लाने वाले और ईमान लाने के बाद जो है ना इनकार करने वाला और इताअत नहीं करने वालों के लिए जो अल्लाह ताला ने जो वही दे और जो डरावा है वही सब जारी है। इंशाल्लाह तर्जुमा पढ़ते हैं। अलिफ लाम रॉ, ये किताब इलाही और रोशन कुरान की आयतें हैं। वो भी वक्त होगा कि काफिर अपने मुसलमान होने की आरजू करेंगे। हर काफिर जो है ना अपने मुसलमान होने की आरजू करेंगे, कभी कभी भी करेंगे और बार बार भी करेंगे। ये रुबामा जो लफ्ज है ना वो कलील के लिए भी आता है और कसीर के लिए भी आता है। तो वो हमेशा करते रहेंगे या कभी कभी तो जरूरी करेंगे। आप उन्हें खाता नफा उठाता और झूठी उम्मीदों में मशगूल होता छोड़ दीजिए, ये खुद अभी जान लेंगे। किसी बस्ती को हमने हिलाक नहीं किया मगर ये कि उसके लिए मुकर्रा नविश्ता था। वो अजाब के लिए ना कहते थे कि तुम हमें बोलते हो लाते तो नहीं हो। और मुसलमान भी ये सोचते थे कि इनको ना अजाब आकर ना इसका इनका फैसला है क्यों नहीं चुका दिया जाता। तो अल्लाह ताला अपनी वो मसलहत बताता है और अपनी सुन्नत बताता है कि किसी बस्ती को हमने हिलाक नहीं किया मगर ये कि उसके लिए मुकर्रा नविश्ता था। कोई गिरोह अपनी मौत से ना आगे बढ़ता है ना पीछे रहता है। उन्होंने कहा कि ऐ वो शख्स जिस पर यह जिक्र उतारा गया है यकीनन तू तो कोई दीवाना है। अगर तू सच्चा ही है तो हमारे पास फरिश्तों को क्यों नहीं लाता। हम फरिश्तों को हक के साथ ही उतारते हैं और उस वक्त वो मोहलत दिए नहीं जाते। हम ही ना यानी कि जब हक के साथ उतारने मतलब फरिश्ते जब आते हैं तो अजाब लेकर आते हैं, तो फिर जब अजाब आने वाला होगा तो फरिश्ते आ जाएंगे, मौत आने वाली होगी तो फरिश्ते आ जाएंगे। तो उस वक्त वो मोहलत दिए गए नहीं होते, फिर उनको मोहलत नहीं मिलती। फिर अल्लाह ताला कहते हैं इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ी हाफिज़ून। ये कुरान के लिए और सुन्नतों के जिक्र लफ्ज इस्तेमाल किया गया है, तो हम ही ने इस जिक्र को नाजिल फरमाया है और हम ही इसके मुहाफिज है। ये कहते थे इनको इसको ना शैतान जो है ना वो पढ़ा देता है या कोई और काहिन है जो रसूल अल्लाह को पढ़ाता है। तो अल्लाह ताला ने फिर ये कहा है कि ये जिक्र जो हम नाजिल करते हैं हम इसके मुहाफिज है। लोहे महफूज से लेकर जिब्राइल अलैहि सलाम तक भी अल्लाह ताला ने बहिफाजत पहुंचाया। जिब्राइल अलैहि सलाम से रसूल अल्लाह की तरफ हिफाजत पहुंचाया, किसी शैतान का या किसी और का इसमें कोई दखल नहीं आया। फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा की तरफ और हमारी तरफ पूरा जो ये कयामत तक ये अल्लाह ताला ही हिफाजत करता रहेगा। और जो जो है ना बहुत सारे कलील तादाद दुनिया में ऐसे लोग हैं जो कुरान को मानते नहीं है, ईमान नहीं रखते, जो भी करते हैं, लेकिन एक कलील गुरो, बहुत सारे लोग तो कसरत से लोग जो है वो कुरान की मुखालिफत में होंगे हम देखते हैं, लेकिन एक कलील गुरो अल्लाह ताला हमेशा रखेगा, कयामत तक रहेगा, जो कुरान की तालीमात को हक के साथ, दलीलों के साथ, सुन्नत के साथ जो है ना वो अपनाएगा और फैलाएगा। ये अल्लाह ताला के यहाँ पर इस आयत में वादा है। हमें हमारा इम्तिहान क्या है कि हम ये ना कहें कि भाई कुरान की एक एक आयत के तो इतने इतने मतलब होते हैं, हमें समझ नहीं आता, इसमें नहीं पढ़ना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए। हमें क्या करना है, हमारा इम्तिहान ये है कि वो एक गिरोह को ढूंढना, उन लोगों के साथ शामिल होना, सही कुरान और हदीस की रोशनी में कुरान को समझना और अमल करना। आगे अल्लाह ताला कहते हैं हमने आपसे पहले अगली उम्मतों में भी अपने रसूल भेजे और लेकिन जो भी रसूल उनके पास आता वो उसका मजाक उड़ाते। गुनहगारों के दिलों में हम इसी तरह यही रचा दिया करते हैं, वो इस पर ईमान नहीं लाते और यकीनन अगलों का तरीका गुजरा हुआ है। और अगर हम इन पर आसमान का दरवाजा खोल भी दें और वो वहां चढ़ने भी लग जाए तब भी यही कहेंगे कि हमारी नजरबंदी कर दी गई है, बल्कि हम लोगों पर जादू कर दिया गया है। ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم यकीनन हमने आसमान में बुर्ज बनाई है, जो कहा ना कि हम हिफाजत करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने कहा ना कि हम जो है ना कुरान की और इसकी जिक्र की हिफाजत करने वाले हैं। तो थोड़ी सी झलकी बताए अल्लाह ताला क्या कहते हैं, यकीनन हमने आसमान में बुर्ज बनाए हैं और देखने वालों के लिए इसे सजा दिया है और इसे हर मर्दूश शैतान से हाँ, मगर जो चोरी छिपे सुनने को कोशिश करे उसके पीछे दहकता हुआ शोला लगता है। यानी जो हिफाजत, जैसे कहा ना कि कुरान को नाजिल करते वक्त भी हिफाजत की गई है, तो ये इसी तरह से कि आसमान पे बुर्ज बनाया अल्लाह ताला ने, अगर शैतान कोई जिन कोई जाता है कुछ चोरी छुपे लेने के लिए, तो फिर जो है ना वो इस सितारों के जरिए से मारकर भगा दिया जाता है, ये कहा जाता है अल्लाह ताला कहते हैं। और जमीन को हमने फैला दिया है और इस पर मजबूत पहाड़ बना दिए हैं और उसमें हमने हर चीज एक मुअय्यन मकदार से उगा दी है। ये सारी चीजें अल्लाह ताला ने बताई है कि कुरान की भी हिफाजत, अल्लाह ताला के कलाम की भी हिफाजत अल्लाह ने की है और हम इंसानों को जमीन पर किस हिफाजत के साथ बसाया है। अगर ये सारे हिफाजती जो है ना करते नहीं अल्लाह ताला अकदाम, ये पहाड़ बनाना, समंदर, हवाएं, ये सब, तो इंसान जो है ना दुनिया में बिल्कुल रच बस सकता था। वो हिफाजत अल्लाह ताला ने की है और अल्लाह ताला ने हमारे लिए सारे प्रोग्राम बनाए हैं जिसकी वजह से हम सांस ले रहे हैं और हम कर रहे हैं। तो तकब्बुर नहीं करना चाहिए, हम नहीं करना चाहिए, बड़े नहीं बनना चाहिए। और जमीन को हमने फैला दिया है, उस पर मजबूत पहाड़ डाल दिए हैं और उसमें हमने हर चीज एक मुअय्यन मिकदार से उगा दी है और इसी में हमने तुम्हारी रोजियां बना दी है। अल्लाह ताला ने ये सारी चीजें उगा दी, अनाज, गल्ले, ये वो सब सारी चीजें, और ये अल्लाह ताला ने हमारे लिए रोजियां खाने के लिए, हमारी रोजी अल्लाह ताला ने हमें ये इस तरीके से अता की है। और उनकी भी जिन्हें तुम रोजी देने वाले नहीं हो, और जैसे कि हमारे कोई खादिम होते हैं, फैक्ट्री का कोई मालिक होता है, तो वो अपने एम्प्लॉय को जो जो पगार वगैरह देता है, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम उनके मालिक हो, मालिक नहीं, उनको रोजियां देने वाले तुम नहीं हो। रोजियां दे उसकी रोजियां भी अल्लाह ताला ही देता है, हर एक की, चाहे मालिक हो चाहे नौकर हो, सबको अल्लाह ताला ही रोजी देता है। किसी को भी इंसान खुद रोजी दे नहीं सकता है सिवाय कि अल्लाह ताला थोड़े बहुत जरिए बनाता है। और जितनी भी चीजें हैं इन सब के खजाने हमारे पास है, दुनिया में जितनी भी चीजें हैं जो अल्लाह ताला ने, सबके खजाने हैं, वो कभी उसमें ना शॉर्ट नहीं होगा, कभी भी उसके अंदर जो ना ये चीज नहीं होगी कि खत्म हो रहे हैं। और हम हर चीज को उसके मुकर्रर अंदाज से उतारते हैं और हम बोझिल हवाएं भेजते हैं, फिर आसमान से पानी बरसाकर वो तुम्हें पिलाते हैं
और तुम उसके जखीरे करने वाले नहीं हो। आसमान से पानी बरसता है और इंसान को पीने के लायक बनाकर अल्लाह ताला पिलाता है। अल्लाह ताला ने एक और यहाँ पर बात की, वमान तुम लहू भी खाजिनीन, तो ये मीठे पानी के पानी को खजाना करना स्टोर करने वाले तुम नहीं हो। पूरा साल बारिश होती है, पूरा साल जो है ना वो हमें पानी मिलता है, जमीनों में उतार देता है अल्लाह ताला पानी, फिर कुएं के जरिए हर चीज के जरिए जो है ना हमें मिलता है। और आप देखें कि पानी के ना मीठे पानी के बड़े बड़े वो ऊंचे पहाड़ बर्फ के बने हुए होते हैं, और वो बन जाते हैं बर्फ के पहाड़ कुछ मौसम में, और फिर आहिस्ता आहिस्ता जब गर्मी का मौसम वो पिघलते हैं और नहरें और नदी नालियां निकलती है और उसके जरिए से फिर हम पीते हैं। तो अल्लाह ताला ने इस तरह से वो पानी को, मीठे पानी को स्टोर करके भी रखने का इंतजाम किया है, जिसका इंतजाम हम नहीं कर सकते। तो और हम उसके जखीरे, उसका जखीरा करने वाले नहीं है, हम ही जिंदा करते हैं और मारते हैं, और हम ही बिल आखिर वारिस हैं, और तुम में से आगे बढ़ने वाले और पीछे हटने वाले भी हमारे इल्म में है, आपका रब सबको जमा करेगा, यकीनन वो बड़ी हिकमतों वाला बड़े बड़ी इल्म वाला है। ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن أكل لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين ها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم جی إن بس المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر
متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم आगे अल्लाह ताला इंसान को कैसे पैदा किया वो थोड़ा सा बताकर फिर आगे बात करते हैं। यकीनन हमने इंसान को काली और सड़ी हुई बदबूदार खनखनाती मिट्टी से पैदा फरमाया है, और इससे पहले जिन्नात को हमने लू वाली आग से पैदा किया। और जब तेरे परवरदिगार ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं एक सड़ी हुई खनखनाती मिट्टी से पैदा करने वाला हूँ, तो जब मैं उसे पूरा बना चुकूं और उसमें अपनी रूह फूंक दूं, तो तुम सब उसके लिए सजदे में गिर पड़ना। चुनांचा तमाम फरिश्तों ने सबके सबने सजदा कर लिया, मगर इबलीस के उसने सजदा करने वालों में शमूलत करने से इनकार कर दिया। अल्लाह ने फरमाया, ए इबलीस, तुझे क्या हुआ कि सजदा करने वालों में शामिल ना हुआ? वो बोला कि मैं ऐसा नहीं कि इस इंसान को सजदा करूं जिसे तूने काली और सड़ी हुई खनखनाती मिट्टी से पैदा किया है। फरमाया, अब तू बहिश्त से निकल जा, क्योंकि तू राइंदा दरगाह है। ये इसने तकबर किया था, ये सारा किस्सा हम पहले पढ़ चुके हैं। और तुझ पर मेरी फिटकार है कयामत के दिन तक। कहने लगा कि ऐ मेरे रब, मुझे उस दिन तक ढील दे कि लोग दोबारा उठा खड़े किए जाएं। ये देखे, शैतान ने रब्बी करके अल्लाह एक दुआ की अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला को पुकारा, काला रब्बी फांदिनी इला यौमी युबअथून, ये दुआ है। और शैतान की दुआ को अल्लाह ताला ने मसलहत के तहत ही सही, लेकिन दुआ को कबूल किया अल्लाह ताला ने, ठीक है ना। और पीछे हम पढ़ चुके हैं कि नूह अलैहि सलाम के बेटे को जब उसने कहा कि मेरे बेटा को बचा ले, तो कहा अल्लाह ताला ने कि वो तेरे घर वालों में नहीं है। नूह अलैहि सलाम जो है ना, इतने जलीलुल कदर नबी है, रसूल है, और वो उन्होंने जो है ना दुआ की अल्लाह ताला से, तो उनकी दुआ को अल्लाह ताला ने कबूल नहीं किया और कह दिया कि तेरा बेटा नहीं है ये, और उसके बेटे को गर्क कर दिया। यहाँ पर शैतान जिसने इतना बड़ा गुनाह किया, नाफरमानी की अल्लाह ताला की, उसने अल्लाह ताला से कुछ मांगा, अल्लाह ताला ने उसकी दुआ को कबूल की, ठीक है ना। तो अब ये हम कहते हैं कि फला बंदा जो है ना, हम गुनहगार हैं, फला बंदा नेक है, अगर हम उसके जरिए से जाएंगे तो वो हमारी दुआ को पहुंचाएगा, तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल करता है। हमें कैसे मालूम कि हमारी दुआ कबूल नहीं होगी और उस बंदे की, वो नेक है, उस बंदे की दुआ कबूल होगी? ये देखिए, कुरान से हमें पता चलता है, कितने भी नेक बंदे हो, अगर अल्लाह दुआ कबूल करना नहीं चाहता और तो नहीं करता, और अगर कितने भी गुनहगार बंदे हो, अल्लाह ताला उसकी बात मानना चाहता है, उसकी गुनाह को, उसकी दुआ को कबूल करना चाहता है, तो कबूल कर देता है। अल्लाह ताला ने हमारे लिए इस तरह से कोई जरिया रखा नहीं है, ठीक है ना। हाँ, जिंदा इंसानों से, नेक लोगों से जो जिंदा है, जो हमारे साथ मांग सकते हैं, उसको हम कह सकते हैं, लेकिन अभी जिसको इख्तियार ही नहीं है, खुद अपने लिए मक्खी को उड़ाने का भी इख्तियार नहीं है, नाक पे मक्खी आके बैठे तो उड़ाने का उसको इख्तियार नहीं, उसके पास हम जाकर दुआएं मांगे और फिर हम ये कहते फिरे कह रहा हाँ तो वो नेक बंदे हैं, हम गुनहगार है, गुनहगारों की दुआ अल्लाह नहीं मानता, ये अल्लाह ताला पर भी बहुतान है, बहुत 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 है ना। हमें डरना चाहिए, लरजना चाहिए, कांपना चाहिए ऐसी हरकतों से कि अल्लाह ताला के खिलाफ हम कैसे वर्जी कर रहे हैं। तो ये देखें कि उसने उसने ये कहा, दुआ की, अब आगे बढ़ते हैं हम इसको, कहने लगा कि ए मेरे रब, मुझे उस दिन तक ढील दे कि लोग दोबारा उठा खड़े किए जाएं। फरमाया कि अच्छा, तू उन उनमें से है जिन्हें मोहलत मिली है रोजे मुकर्रर के वक्त तक की। शैतान ने कहा कि ए मेरे रब, चूंकि तूने मुझे गुमराह किया है, मुझे, अब देखे ये अपनी अपनी गुमराही का जो है ना वो तोहमत अल्लाह ताला पे लगा रहा है, ये शैतानी काम है। हम ये कहते हैं ना, अल्लाह ताला मुझे तौफीक नहीं दे रहा है, अल्लाह ताला ने है ना गुमराही में रखा हुआ, ये नहीं, अल्लाह ताला ने तो राह दिखा दी कुरान नाजिल करके, लेकिन ये देखे शैतानी ये फेल है। उसने उसने क्या कहा, ऐ मेरे रब, चूंकि तूने मुझे गुमराह किया है, मुझे भी कसम है कि मैं भी जमीन में उनके लिए गुनाहों का रास्ता
कर दिखाऊंगा, गुनाहों का आरास्ता कर दिखाऊंगा और उन सबको बहकाऊंगा सिवाय तेरे उन बंदों के जो मुंतखिब कर लिए गए हैं। अब यहाँ पर देखिए सिवाय आ गए, इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन। ये शैतान खुद ही कहता है कि तेरे मुखलिस बंदे होंगे, तेरे खालिस बंदे होंगे, उसको मैं बहका नहीं सकता। ठीक है ना, तो हमें देखे किस में रहना है, हमें मुखलिस हो जाना चाहिए इंशाल्लाह। शैतान को चैलेंज कर लेना चाहिए, शैतान के बहकावे में नहीं आना चाहिए। सिवाय तेरे उन बंदों के जो मुंतखिब कर लिए गए हैं, इरशाद हुआ कि हाँ यही मुझ तक पहुंचने की सीधी राह है, मेरे बंदों पर तुझे कोई गलबा नहीं, लेकिन हाँ जो गुमराह लोग तेरी पैरवी करें यकीनन उन सब के वादे की जगह जहन्नम है, जिसके 7 दरवाजे हैं, हर दरवाजे के लिए उनका एक हिस्सा बटा हुआ है। परहेजगार जन्नती लोग बागों और चश्मों में होंगे, उनसे कहा जाएगा सलामती और अमन के साथ इसमें दाखिल हो जाओ, उनके दिलों में जो कुछ रंजिश की वकीना था हम सब कुछ निकाल देंगे। वो भाई भाई बने हुए एक दूसरे के सामने आमने सामने तख्तों पर बैठे होंगे, ना तो वहां उन्हें कोई तकलीफ हो नसीब ना तो उनके कोई तकलीफ छू सकती है, और ना वो वहां से कभी निकाले जाएंगे। और फिर अल्लाह ताला क्या कहते हैं, मेरे बंदों को खबर दे कि मैं बहुत ही बख्शने वाला और बड़ा ही मेहरबान हूँ। नब्बे इबादी अन्नी अनल गफूर रहीम। अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह को कहा कि मेरे बंदे को ये कह दो, ये ऐलान कर दो, खबर दे दो कि मैं बहुत ही बख्शने वाला और बड़ा ही मेहरबान हूँ। ये नहीं कहा कि सिर्फ नेक बंदों को दे दो, या यहाँ पर देखिए ये इसको हाईलाइट करना चाहिए इस आयत को, सूरतुल हिजर की 49, जो हमें कहते हैं कि गुनहगारों के अल्लाह नहीं सुनता, तो हम जाएंगे और नेक लोगों से दुआ करवाएंगे, तो यहाँ पर ये देखिए अल्लाह ताला कहता है नबी खबर दे दो इबादी मेरे बंदों को अन्नी अनल गफूर रहीम, के मैं बहुत बख्शने वाला और बड़ा ही मेहरबान हूँ, और साथ ही वरना अजाब ही हुआ अजाब अलीम, साथ ही जो है ना मेरा अजाब भी बहुत ही सख्त है, अगर तू रू गर्दानी करोगे मेरे अलावा किसी और से गुनाह बख्शवाने जाओगे तो मेरा अजाब भी नहायत दर्दनाक।